Please subscribe to my YouTube channel and don't forget to press the bell icon. हाय फ्रेंड्स, आई एम हिंदुल चौधरी। तो आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। और ये वीडियो आप देख रहे हो, इसका मतलब है आपका भी आईफोन है और 6 या 6s प्लस जो भी कुछ फ़ोन आप यूज़ कर रहे हो, और उसको 1-2 साल तो हो ही गया फ़ोन यूज़ करने में। तो अभी क्या हुआ इंडिया में नहीं, एक्चुअली पूरा जो अर्थ है, मतलब जहाँ जहाँ एप्पल बिकता है, तो वहाँ क्या हुआ है, एप्पल का कुछ इशू चल रहा था बहुत दिन से कि स्लो हो रहा है। तो मेरे फ़ोन में भी कुछ शटडाउन्स मुझे देखने को मिला है ऐप्स में, जब मैं कुछ भारी भरकम काम करता हूँ, एडिट वगैरह। तो हुआ क्या है, यहाँ पर जो एप्पल एक अपडेट दिया था 11.2, तो उसमें थोड़ा सा जो प्रोसेसिंग स्पीड है एप्पल का स्लो कर दिया गया था। उसकी वजह से बैटरी का लॉन्जिविटी जो है वो बढ़ जाता है। मतलब आप किसी काम को धीरे धीरे करोगे तो आपका एनर्जी उसमें कम लगेगा, और कुछ आप दौड़ रहे हो, भाग रहे हो बहुत ज़ोर से, तो आपका एनर्जी ज़्यादा लगेगा। तो एप्पल का बोलने का मतलब यही है कि वो थोड़ा स्लो काम करेगा फ़ोन, तो बैटरी ज़्यादा दिन जाएगा, क्योंकि एप्पल के मुताबिक एक बैटरी 1 से 2 साल तक ही जा सकता है। उसके बाद उसका पावर कंजम्पशन या पावर उसको रखने में कुछ दिक्कत आता है उसमें, और बैटरी जितना ज़्यादा है ठीक भी नहीं रहता किसी भी चीज़ पे। आप इन फर्स्ट डे जब एक फ़ोन खरीदते हो, आप जितना चार्ज आपको मिलता है, तो 1-2 साल तो बाद आपको नहीं मिलता है। तो बाकी सब कंपनी क्या करता है, उसको कुछ नहीं करता है, बोलता भी नहीं, वो ऐसे ही चलता रहता है। और सैमसंग इसलिए ही सैमसंग बहुत हैंग होता है। तो र्यूमर्स ये बोल रहा है कि इसलिए ही सैमसंग इतना स्लो होता है, क्योंकि उसमें ध्यान नहीं देते, और अपडेट तो आज मिलता ही नहीं है सैमसंग में। तो एप्पल में जितना भी अपडेट आपको मिल ही जाता है। तो अभी आप इंडिया में रहते हो, तो एप्पल की बैटरी के लिए आपको देना पड़ेगा 2000 रुपये, जो कि बहुत ही कम अमाउंट है। जो असली और ओरिजिनल बैटरी का प्राइस है, जो कि है आई थिंक 6500 या 6500 ऐसा कुछ उसका प्राइस रहता है नॉर्मल डेज में, आप जब उसको खरीदने जाओगे। तो एप्पल क्या करा है, इसके वजह जो स्लो हो रहा है ना, तो इसके वजह से एप्पल ने बोला कि ठीक है, मैं आपको कुछ ऑफर वगैरह दूंगा, जिसका भी आईफोन है। तो इसलिए एप्पल ने एक ऑफर निकाला है कि तो 2000 में या 2000 में आपको बैटरी रिप्लेसमेंट करके देगा एप्पल। तो क्या क्या करना पड़ेगा आपको, देखना क्या क्या पड़ेगा आपको कि 2015 के पहले फ़ोन नहीं खरीदे हो तो उसके रिप्लेसमेंट नहीं होगा। तो उसके बाद आपको खरीदना पड़ेगा, मतलब आप 2016 में खरीदो या 2015 में खरीदो, तो उस फोन का बैटरी रिप्लेसमेंट एप्पल फ्री में कर देगा। फ्री में नहीं, 2000 लगेगा। और जो 2000 है उसके टैक्स के छोड़ के है, और उसमें टैक्स भी लगेगा आपका 2000 के ऊपर, मतलब कुछ 2500 ऐसा कुछ टोटल आई थिंक लगेगा, क्योंकि मैं भी अभी तक रिप्लेसमेंट उसको नहीं किया हूँ। तो ये जो बैटरी रिप्लेसमेंट 2018 दिसंबर तक चलेगा, मतलब पूरा 1 साल के लिए चलेगा। ये अभी तो जनवरी है, तो दिसंबर तक चलेगा, कुछ 11th मंथ ऐसा हुआ जो टाइम फैक्शन। तो ये जो टाइम है, इसमें जाके आपका भी कोई भी आईफोन हो, लेकिन वो होना चाहिए 6 के ऊपर का कोई मॉडल, मतलब 5s नहीं चलेगा, और 4 तो छोड़ ही दो यार। आपका अगर 6 है, मेरे पास जो है आईफोन 6, तो मैं इसके रिप्लेसमेंट करने वाला हूँ आई केयर पे जाके, मतलब जो भी सर्विस सेंटर है एप्पल का कलकत्ता में। मैं तो अभी कलकत्ता में रहता हूँ, तो अगर मुझे मिल जाएगा, तो पूरे इंडिया में ऐसा हुआ कि आप कहीं पर जाके भी बोल सकते हो कि मुझे रिप्लेसमेंट कराना है बैटरी, तो आपको कुछ नहीं पूछेगा वो। अगर पूछता है तो आप कुछ जवाब मत देना उसका, क्योंकि एप्पल ने खुद बोला है कोई भी क्वेश्चन आपको आस्क नहीं किया जाएगा। तो जैसे आप जाओगे बैटरी रिप्लेसमेंट के लिए बोलोगे, और उसका देख लेगा आप कब खरीद हो, ऑनलाइन पे हो, तो उसके हिसाब से आपका बैटरी रिप्लेसमेंट हो जाएगा। तो इतना चिंता करने का कुछ बात नहीं है। आप जाओ एप्पल स्टोर में या आई केयर में, वहाँ पर जाके बोलो सर मुझे बैटरी रिप्लेसमेंट करना है, तो बैटरी रिप्लेस करके आपको दे देगा। और आपका जो फ़ोन है, तो पहले दिन आप जैसे खरीदे थे फ़ोन, तो उस तरह ही बैटरी बैकअप आपको मिलेगा, और फ़ोन बहुत ही फर्स्ट हो जाएगा, और कोई लैग या कोई शटडाउन नहीं देखने को मिलेगा ऐप्स में या फ़ोन में। तो फ्रेंड्स, कुछ बहुत ही सिंपल सा फंडा है कि फ़ोन बैटरी का जो लॉन्जिविटी घट जाता है दिन बाद दिन, तो इसलिए एप्पल चाहता है कि आप नया बैटरी उसको रिप्लेस कर दो। एप्पल ऐसा नहीं बोल रहा कि नया आईफोन ले लो, तो आपको ऑफर दे रहा है 2000 में, जिसका असली बैटरी का जो प्राइस रहता है 6500। तो आप जाओ उसको चेंज करा लो, और बैटरी का प्रॉब्लम आपको मिट जाएगा। ये आईफोन लेके आप जाओ और ये बैटरी चेंज कर लो, तो फ़ोन आपका नया हो जाएगा। पहले दिन की तरह ही फ़ोन में आपको बैटरी बैकअप मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि बहुत सिंपल सा फंडा है ये। सिर्फ आपको बैटरी चेंज करना है बैटरी के इशू के लिए, और फ़ोन खुद ब खुद फर्स्ट हो जाएगा। और इसके बाद एक
अपडेट भी लॉन्च करेगा एप्पल, तो जिसके थ्रू आप देख पाएंगे कितना दिन तक और ये बैटरी चल सकता है जो फ़ोन में जो आपका बैटरी है। तो आई होप यू अंडरस्टैंड। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और एक रिक्वेस्ट है आपसे मेरा, तो जो रिक्वेस्ट मैं रोज़ करते रहता हूँ, तो कुछ सब्सक्राइब कर देना ज़रूर से मेरे चैनल पे, तो मुझे थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा। तो सब्सक्राइब कर लो यार। थैंक यू, बाय।